दोस्तों, क्या आप भी कुछ करने से पहले शोर करते हैं? तो यह वीडियो आपके लिए है। शहर के एक कोने में बसा था एक छोटा सा मोहल्ला। वही संकरी गलियां, वही शोरगुल, वही रोजमर्रा की जिंदगी। उसी मोहल्ले में रहता था अर्जुन, एक साधारण सा लड़का। न उसकी आवाज ऊंची थी, न सपनों की बातें सबको सुनाने की आदत। लोग उसे अक्सर कहते, इतना चुप क्यों रहता है? कुछ बड़ा करना है तो थोड़ा दिखाना भी पड़ता है। लेकिन अर्जुन मुस्कुरा कर चुप रह जाता। अर्जुन के पिता एक छोटी सी दुकान चलाते थे और माँ घर संभालती थी। घर की हालत बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन अर्जुन ने कभी शिकायत नहीं की। वो जानता था कि शिकायत करने से हालात नहीं बदलते, मेहनत से बदलते हैं। हर सुबह जब मोहल्ला अभी सो रहा होता, अर्जुन उठ जाता। बिना किसी को बताए, बिना सोशल मीडिया पर पोस्ट किए, वो अपनी तैयारी में लग जाता। किताबें, नोट्स, पुराने प्रश्न पत्र, यही उसकी दुनिया थी। उसके दोस्त अक्सर कहते, भाई इतना पढ़कर क्या करेगा, थोड़ा एंजॉय भी कर लिया कर। अर्जुन मन ही मन सोचता, अभी एंजॉय नहीं, अभी तैयारी का समय है। मोहल्ले में कई लड़के थे जो बड़ी बड़ी बातें करते थे। कोई कहता IAS बनेगा, कोई कहता बड़ा बिजनेस करेगा। हर दिन नए सपनों का शोर होता था। अर्जुन उन बातों में शामिल नहीं होता। उसे लगता था, जब तक मंजिल न मिले रास्ते की घोषणा क्यों करूं। समय बीतता गया। कई दोस्त पढ़ाई छोड़ चुके थे, कुछ ने बहाने बना लिए, कुछ हालात को दोष देने लगे। लेकिन अर्जुन रोज वही करता रहा, चुपचाप मेहनत। कभी कभी रात को थकान बहुत ज्यादा हो जाती, आंखें भारी हो जाती, हाथ कांपने लगते। ऐसे में वो छत पर जाकर आसमान देखता और खुद से कहता, अगर आज रुक गया तो कल खुद को माफ नहीं कर पाऊंगा। उसके जीवन में ऐसा कोई बड़ा मोटिवेशनल स्पीकर नहीं था, न कोई मेंटर। उसका सबसे बड़ा गुरु था अनुशासन। परीक्षा का समय आया। अर्जुन ने फॉर्म भरा बिना किसी को बताए। किसी ने पूछा भी नहीं, क्योंकि उसने कभी बताया ही नहीं। जब परीक्षा हुई, वो गया, पेपर दिया और वापस आ गया, जैसे कोई साधारण दिन हो। महीनों बाद रिजल्ट आया। उस दिन मोहल्ले में शोर था, लेकिन अर्जुन की वजह से नहीं, किसी और की शादी थी। ढोल बज रहे थे, लोग नाच रहे थे। तभी अर्जुन के पिता के मोबाइल पर एक कॉल आया। कॉल रखते ही उनकी आंखों में आंसू आ गए। माँ घबरा गई, क्या हुआ? पिता की आवाज कांप रही थी, अर्जुन सेलेक्ट हो गया है। कुछ पल के लिए घर में सन्नाटा छा गया। फिर माँ ने अर्जुन को गले लगा लिया। कोई नाच नहीं, कोई शोर नहीं, बस सुकून था। धीरे धीरे मोहल्ले को खबर लगी। वही लोग जो कहते थे कुछ दिखाया नहीं, आज पूछ रहे थे इतनी बड़ी तैयारी कब की, हमें बताया क्यों नहीं। अर्जुन ने पहली बार खुलकर कहा, क्योंकि मेरी मेहनत को शोर की जरूरत नहीं थी। उस दिन अर्जुन समझ गया कि जो लोग सच में आगे बढ़ते हैं, वे रास्ते में शोर नहीं मचाते, वे मंजिल पर पहुंचकर जवाब देते हैं। समय के साथ अर्जुन की जिंदगी बदली। अच्छी नौकरी, सम्मान, आत्मविश्वास। लेकिन उसका स्वभाव वही रहा, शांत, विनम्र, मेहनती। एक दिन वही दोस्त मिला जो कभी उसका मजाक उड़ाया करता था। उसने कहा, यार काश मैंने भी तुम्हारी तरह चुपचाप मेहनत की होती। अर्जुन मुस्कुराया और बोला, अभी भी देर नहीं हुई। शोर कम करो, काम ज्यादा। ये कहानी सिर्फ अर्जुन की नहीं है, ये हर उस इंसान की कहानी है जो दुनिया को दिखाने से ज्यादा खुद को बनाने में विश्वास रखता है। याद रखो, शोर करने वाले ज्यादा होते हैं, लेकिन जीतने वाले कम। और जीतने वाले अक्सर बिना शोर के आगे बढ़ जाते हैं। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।